हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज एक ये लैपटॉप है हमारे पास, Lenovo IdeaPad। इसके कीबोर्ड में प्रॉब्लम है, जिसके कारण अगर हम इसको ऑन भी करते हैं तो ये ऑन नहीं होगा और काफ़ी कीज़ इसके वर्क भी नहीं करती। इसका ऑन ऑफ बटन भी ख़राब हो गया कीबोर्ड का, बिकॉज ऑफ इस कीबोर्ड में प्रॉब्लम आ गई है। अब हमें ये कीबोर्ड चेंज करना है, तो कैसे चेंज करेंगे? साथ साथ आप हार्ड डिस्क भी चेंज करना सीख सकते हैं, साथ साथ आप रैम चेंज करना भी सीख सकते हैं, बैटरी चेंज करना भी सीख सकते हैं। सब कुछ इसी के अंदर हो जाएगा। हम पूरा हम इसको डिसमेंटल करेंगे टोटली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके मैंने सारे पेज खोले हुए हैं, जो सारे पीछे के स्क्रू हैं सारे ओपन होंगे। मैंने सारे ओपन करके रखे हैं, बस 4 स्क्रू लगे हुए हैं, वो मैं खोल देता हूँ अभी। ये सीरिएटर, इसके नीचे भी 3 स्क्रू हैं, इसको भी खोलना एंड देन आप इसको ईजिली से ऐसे उठा सकते हैं। ये खुल गया। इसमें ये आपकी हार्ड डिस्क है, ये बैटरी है, ये स्पीकर है, कि ये वाईफाई है आपका, ये डिस्प्ले केबल है और इसमें रैम इनबिल्ट है। रैम आप चेंज नहीं कर सकते। सो चलो स्टार्ट करते हैं। ये हार्ड डिस्क है। अब हम इसकी हार्ड डिस्क खोलेंगे। हमें इसके नीचे कीबोर्ड को निकालना है। कीबोर्ड का पता है, ये ऐसे निकल जाएगा। पर सब कुछ करने से पहले सबसे पहले हम बैटरी की ये वायर निकाल देंगे, ताकि कुछ शॉर्टिंग ना हो जाए हमसे गलती से भी। हम बैटरी की तार सबसे पहले निकाल लेंगे। अब हम इसकी हार्ड डिस्क खोल रहे हैं। हार्ड डिस्क की जगह अगर आपने SSD डालनी है तो वो भी ऐसे ही करना है, सेम। बस जैसे खोल रहे हैं वैसे ही हार्ड डिस्क निकाल के SSD फिट कर दीजिए। इसको पीछे करना पड़ेगा स्लाइड से। ये हार्ड डिस्क है, इसके 4 स्क्रू हैं, 1 2 3 4। ये खोल के ये हार्ड डिस्क बाहर निकल आएगी, यहाँ SSD डाल सकते हैं। मुझे ये सारा का सारा डिसमेंटल करना है। अगर आपने इसका कीबोर्ड चेंज करना है तो इसका एक एक पार्ट उतरेगा। इस CD राइटर का जैक है। ये बैटरी है आपकी, ये स्पीकर्स, ये वाईफाई की वायर्स, ये डिस्प्ले केबल आपकी, ये वाईफाई भी उतरेगा। सारा कुछ उतारना हमने, मदरबोर्ड भी उतारना है। मदरबोर्ड के सारे स्क्रू खुलेंगे। एक स्क्रू यहाँ भी है। ये फैनलेस है ये मदरबोर्ड, इसमें फैन नहीं लगा होती है। ये माइक है इसका। ओके, नो, अब हम इसको भी उतारेंगे, इसकी डिस्प्ले से डिसमेंटल करेंगे। इसकी डिस्प्ले हम इससे डिसअटैच कर देंगे, अभी निकाल देंगे। डिस्प्ले भी अलग करनी पड़ेगी। नो, ये आपका लैपटॉप पूरा अलग हो गया। हमें कीबोर्ड निकालना है। उसके लिए क्या है सर, ये जो फ्रेम दिख रहा है आपको, ये लोहे का, इस फ्रेम को हमें अलग करना पड़ेगा। इस फ्रेम को इसको निकालना पड़ेगा। इसके नीचे कीबोर्ड
उसके लिए हमें जितने भी लॉक आपको दिख रहे हैं ये प्लास्टिक के ब्लैक कलर के सारे हमें तोड़ने पड़ेंगे। तो इसको तोड़ना भी ध्यान से, क्योंकि हमें वापस लगाना है। मुड़ना नहीं चाहिए, तोड़ते रहेंगे। जब भी हम इसको ऐसे घुमाएंगे तो यहाँ से नीचे लगना चाहिए, तो ये प्लास्टिक खुल जाएगा। काफी खुल गया, बस इसको बंद खींच लीजिए। ये आपका कीबोर्ड है, ये निकल जाएगा ऐसे ही। इसको नीचे से यहाँ से प्रेस करिए कीज को जोर जोर से, वो बाहर आना शुरू हो जाएगा। कीबोर्ड आपको ऑनलाइन भी मिल सकता है, ऑफलाइन भी मिल सकता है। लीजिए, ये आपका कीबोर्ड आ गया बाहर। अब ये कीबोर्ड हम नया लगाएंगे, इसको चेंज करेंगे पूरे कीबोर्ड को। तो गाइस, ये हमारा कीबोर्ड है, न्यू कीबोर्ड, एकदम ब्रांड न्यू। अब हम इसको फिट करेंगे इसके अंदर। एकदम ब्रांड न्यू कीबोर्ड आप देख सकते हैं। अब हम इसको इसमें फ़िट करेंगे। तो फिट करने का क्या वे है वो देख लो। इसको पहले इसके अंदर ऐसे रख दिया बस नॉर्मली, और जो ये प्लास्टिक के लॉक हैं ये वाले, हमें इसको दोबारा लगाने हैं, वो सोल्डरिंग आयरन के थ्रू। पर लगाने ऐसे हैं कि इतना ज़्यादा गर्म उसको फील नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके नीचे ट्रैक भी हैं ये वाले। और इसको तो बिल्कुल सोल्डरिंग आयरन टच भी नहीं होना चाहिए। अगर इसको टच हो गया ख़त्म ये कीबोर्ड फिर से। ठीक है, इसको रख के देख लेते हैं। अब हम इसके लॉक लगाएंगे। ये सोल्डरिंग आयरन के थ्रू इसको मेल्ट करते जाइए और ये लॉक वापस लगते चले जाएंगे। इसको दबाना भी है जोर से। बाकी जो थोड़ा बहुत आपको बैठा बैठा सा लग रहा है, ये जब पूरा पैक होगा तो एकदम ओके पैक हो जाएगा। अब हम इसको पैक कर देते हैं पूरा, सारा मदरबोर्ड वगैरह सब कुछ लगा देंगे हम इसके ऊपर।
जैसे खोले थे वैसे ऐसे लगा देंगे। जो अंदर के पेच लगने होते हैं उसके यहाँ एक एरो का निशान होता है ये वाला, इसका मतलब ये अंदर से लगेगा, बाहर से नहीं लगेगा। इसके यहाँ नहीं, ये बाहर से लगेगा, ये भी बाहर से लगेगा, ये भी बाहर से लगेगा। ये माउस की तार है, हम इसको लगा देंगे। हम सब पैकिंग पूरा एकदम सब पूरा पैक कर देंगे, सारी वायर्स अटैच कर देंगे। Now it's working fine. Thanks for watching this video. Please subscribe my channel for more updates. Thank you so much.